हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो आज हम लोग क्या चीज़ का रिव्यू करेंगे, ट्रैक्टर का जो हमारा है न्यू ट्रैक्टर, उसका रिव्यू करेंगे। काफ़ी लोगों का कमेंट आया था कि एक बार भाई रिव्यू कर दो। रिव्यू फाइनली रिव्यू वीडियो आ चुका है और इसमें ना हम लोग हर वो पार्ट का मतलब रिव्यू करेंगे जिसको ना अभी तक कोई किया भी नहीं होगा, ना कोई करने की ट्राई करेगा। चक्का से लेकर उसके अंदर के धूल तक का हम लोग रिव्यू करेंगे। इस ट्रैक्टर का पूरा जड़ निकाल देंगे गाइस। चिंता में रिलैक्स रहो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा रिव्यू में, हर चीज़। और गाइस नेक्स्ट वीडियो में सपोर्ट दिलाने के लिए, मतलब पहले वाला वीडियो में धन्यवाद। यहाँ से देखो कितना अच्छा व्यू आ रहा है ट्रैक्टर का भाई। मैं तो यहीं से बैठ के आप लोगों का सिर्फ ट्रैक्टर दिखा के इसके बारे में चर्चा करूँ ऐसा लग रहा है भाई, रिव्यू वीडियो ना छोड़ के। और ये ट्रैक्टर बजरंग ट्रेडर्स का है जो अभी बाय नया नया शोरूम है हमारे यहाँ मुंगेली ज़िला में, वहीं से लिए है ये ट्रैक्टर को ना। और इसका ना मेन क्या है, सब्सिडी है गाइस इस ट्रैक्टर का। हर वो ब्रांड न्यू ट्रैक्टर में होता है, और हालांकि आप लोगों को पता भी होगा मतलब रहता है या नहीं रहता है सब्सिडी, क्योंकि ना गाइस इसको ना हम लोग ना क्या बोलते हैं, किस्त मिली है, स्वराज का है, बजरंग ट्रेडर्स का है। और मेन इसका ना ये ट्रैक्टर अभी कितने HP का है, 52 HP का है हमारे कैटेगरी में। जो हम लोग स्वराज नया मॉडल है, बेस मॉडल है नया, अभी टॉप मॉडल नहीं है। 4 स्टार है ये स्वराज 744 ST का। और इसका जो ताकत है ना अच्छा खासा है गाइस, अच्छे जगह से भी टक जाता है। लेकिन हम लोग ना 4x4 लेने वाले थे, लेकिन ना 2 व्हीलर में भी 4 व्हीलर जैसा ताकत होता है गाइस। आपको पता होगा ना, हमारे यहाँ किसानी करते हैं लोग, अक्सर ट्रैक्टर किसानी के लिए रहते हैं, रोड चलाने के लिए नहीं रहते, घर में चूड़ी पहनाने के लिए नहीं रहते। शेर धारना सिर्फ खेत में पड़ता है गाइस। और इस ट्रैक्टर के पास से आपको ना पास से जाकर दिखाता हूँ, तब समझ आएगा कि क्या है। देखो पास से कैसे दिख रहा है भाई। अब ना दूर से जाकर बैठ कर दिखाऊंगा आपको कि दूर से भी ये कैसा दिखता है ट्रैक्टर। मतलब रिव्यू का मतलब ये है ना, दूर से भी देखो कैसा फील आता है। भाई आग जल रहा है लेकिन ट्रैक्टर वहाँ पर अलग ही आग दे रहा है भाई, सलेंसर से आग दे रहा है लेकिन आग उससे ज़्यादा अच्छा लगता है। और ना मेन इस ट्रैक्टर का बात यह है कि अलग ही फील आता है इस ट्रैक्टर में बैठने से ना, राजा महाराजा। और हालांकि मेरे भाइयों, आप लोगों का फेवरेट ट्रैक्टर यही होगा, तभी आप लोग इस वीडियो को देख कर आए हो। नहीं है तब भी वॉच करने से आपका फेवरेट हो जाएगा भाई। इतना मतलब पावर, स्वराज 744 XT न्यू मॉडल है। बस सोचते नहीं न्यू मॉडल में नहीं रहता, इसमें पावर स्टीयरिंग, हॉर्स पावर, हाइड्रोलिक पंप, बैटरी पिकअप, इंडिकेटर, हर चीज़ में। और स्टार बस 4 है गाइस, 5 नहीं है। एक ही मतलब दोनों में कॉमन है, कोई ऐसा बात नहीं है कि 4 स्टार 5 स्टार में ज़्यादा है। और स्टीयरिंग ना भाई, कार चलाए हो आप लोग, कार उससे अच्छा। और ये पैरदान है, इसमें बैटरी है। और ये क्या है आपको पता है कमेंट में ज़रूर बताना। और गियर बॉक्स, और ये एक्सीलेटर बॉक्स, और ये मिरर है, और ये पावर स्टीयरिंग, और ये सीट, और ये अरे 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 ज़्यादा ही फास्ट हो गया गाइस, धीरे बोलता हूँ। ये है स्वराज 744 का ट्रैक्टर। ये देखो गाइस मेरे हाथ में क्या आ गया भाई, सांप जो अंदर में था भाई। देखो कितना बड़ा सांप है भाई, पोपट हो गया गाइस। सांप कहाँ से आ गया भाई ट्रैक्टर में सांप, भाई देखो कितना लंबा है और मर चुका है ये। तो गाइस ये फेक सांप है, आप लोगों को लगा होगा शुरू में रियल, मेरे को भी लगा जब मेरे दोस्त ने मेरे साथ प्रैंक किया था तब मैं डर गया था भाई। कैमरा जो था फ़ोन वो गिर गया था। और देखो रियल भाई, सेम टू सेम, कोई भी A to Z फ़र्क नहीं है। बस इसमें जीव नहीं है, मतलब प्राण नहीं है। बाकी देखो भाई, किसी को डराना होगा ना तो ये बाई ज़रूर करना है सांप को। सो डिसेंट भाई ये सांप ना। मम्मी का भी रिएक्शन अजीब था। और ये देखो क्या कर रही है ट्रैक्टर में। अरे उठ जा, तू रिव्यू वीडियो बनाना है अभी, लाइक करो बोल दे, ठीक है ना। और तू उतरेगा या नहीं उतरेगा यार, उतर पहले तू। उतर गया। और फाइनली हम लोग सीट में बैठते हैं, अलग ही फील आ रहा है भाई। ऐसा लग रहा है कि प्रजाओं ने मुझे गद्दी में बैठा दिया राजा का। हम लोग हमारा फ़ोन देख लो। और ये है क्या क्या है ये आपको पता है, लाइट वाला है। और ये है ये टेम्परेचर, एक्सीलेटर, गियर वेयर, PTO 544 PTO है इसका ना। और ये चार्जर पॉइंट है, चार्जर को आपको दिखाता हूँ, उसमें ना लगता है ये चार्जर। कई लोग नहीं ढूंढ पाते चार्जर भाई, इजीली मिल जाता है दुकान में, मार्केट में, सोशल मार्केट। इसको तो हटा लूँ पहले, बीच में क्यों आ रहा है रे तो बार बार। इसका नाम ना काव्य है ना। और ये है साइड गियर, जो कि 4th गियर का ट्रैक्टर है ये। और स्मूथली 5 गियर के तरह ही काम करता है ट्रैक्टर। पीछे का व्यू बाद में देखेंगे, पहले सामने का कुछ पार्ट को आपको दिखा देता हूँ। और इसको तो आप जानते हो ना, इसमें हमारा घर जाता है डलवाने में, टंकी। हरे पावर स्टीयरिंग देखो लगा है, हाइड्रोलिक पंप। और इसमें 3 पिस्टन है गाई, 1 2 3। 4 पिस्टन वाला ज़्यादा ही हाईवी है हमारे लिए।
तू नीचे उतर जा। और क्या खा रहेगा ये, इस कप से मुंह को बंद करो इसका। मैं रिव्यू वीडियो बना रहा हूँ तब भी जान सुन के। काव्या नाम है इसका, एक बच्चे का। और ये देखो जेब में क्या रखा है इसका, जेब को खाऊंगा पहले मैं लूट कर। देखो अब भागेगा, अब उतरेगा इसका जेब में जो भी सामान। बच्चों का ना कोई भी सामान को लूटेंगे ना, कोई भी रहो आप हो मैं, भगता ही है। देखो भाग रहा है, भाग रहा है। कहाँ तक जाएगा तू बता। है काव्या बोल, सब्सक्राइब करो बोल दो इसको। यहाँ से देखो कैसा रिव्यू लग नहीं रहा है क्या कि 2 व्हीलर है, 4 व्हीलर लग रहा है भाई अलग ही। यहाँ से लुक, वहाँ से बोल रहा है कि लाइक करो भाई, कर दो। ये CB शाइन है। और अभी नेक्स्ट इसमें क्या आ गया, स्वराज 744। उसको क्यों दिखाया भाई, क्लिप अच्छा आ रहा था, सॉरी। और इसका अभी मेन हम लोग क्या करेंगे, इसको खोलेंगे। किसको, इसको। इसका अंदर के भी आप लोग नहीं देखे होगे, इसका अंदर को ना, इसका अंदर का जो व्यू है ना, वाव प्रीटी लगता है गाइस। धीरे से खुल रहा है स्वराज। और इसमें ना मेन ट्रैक्टर में आग लग गया था गाइस, अभी फ़िलहाल अभी रिव्यू हुआ है, रिव्यूटेट हुआ है, जो भी है बीमा। और ये PTO है। और ये देखो सर को गाइस, उसमें ना अगर हाथ को रख देंगे ना तो हाथ तक के जल जाएगा। और इसको अब फ़िलहाल हम बंद करेंगे क्योंकि बेचारा अभी ठंडा लग रहा है उसको। अभी नेक्स्ट हम लोग दिखाएंगे क्या चीज़ का, रुको इसको पहले बंद कर लेते गाइस। ये देखो काला काला है ना, इसी में आग सलेंसर में ना जाके आग कर लिया था गाइस। मेरे तो धड़कन रुक गया था गाइस, धड़कन लग रहा था कि धड़कन जा रहा है दिल का। लेकिन कोई बात नहीं, भगवान सबके साथ है, बीमा है मेरा स्वराज। तो गाइस फाइनली हम लोग जा रहे हैं कहाँ, पीछे की ओर। मतलब पीछे का रिव्यू नहीं दिखे आप लोगों को, मतलब जो भी होता है ना हाइड्रोलिक पंप, ट्राली टंगता है, वो सब चीज़ को अभी दिखाएंगे। वहाँ पर जाकर रिव्यू करना पड़ेगा क्योंकि ना ट्रैक्टर का फुल रिव्यू वीडियो है गाइस। टायर को आप लोगों को नहीं देखा ना, टायर को दिखाता हूँ लोगों को। ये टायर कितना का है आप लोग कमेंट में बता देना, अगर नहीं देखेगा तो 14,928 का है। 16,928 का ले रहे थे लेकिन भारी था भाई। लेकिन एक हिसाब में गाइस आप लोग, ये ट्रैक्टर में ना कम खर्च में, और इसका जानते हो एयर फिल्टर है, और इसको जानते होंगे चुनी चुनी बोलता हूँ मैं। और ये इससे ना ट्राली टंगता है ऊपर की ओर, आसमान की ऊंचाई में जाता ही है। और इसमें डबल दिया गया है, एक बन है। अब इसमें देखो भाई आयल ना आज बहुत लीकेज हुआ है यार, क्योंकि ना आयल में चेंज किया ट्रैक्टर का। गाइस बहुत खर्च आता है गाइस ट्रैक्टर में ना, ट्रैक्टर में खर्च नहीं है। अब हम लोग कहाँ जाएंगे, चाबी लेने। क्यों जाएंगे अभी आप लोगों को पता चलेगा। सबसे पहले हम लोग वहाँ पर डब्बा है, उसमें डीजल है। सबसे पहले हम लोग, सॉरी उसमें ना डीजल डलता है, पेट्रोल डलता बोल दिया। अभी हम लोग सबसे पहले की कैसे हम लोग क्या उठाएंगे, ट्रैक्टर का चाबी। उसके बाद कुछ ऐसा देखेंगे कि एक्सपेरिमेंट की तरह अभी ना अपने गाड़ी का फ्यूल चेक करेंगे। मतलब ड्राइवर भी अभी चला के आए हैं, तो मैंने अपने ट्रैक्टर का टंकी आधा था, मतलब उसको बोला था 1500-1800 का डलवा लेंगे टंकी में। तो अभी चेक करेंगे। सबसे पहले चाबी कहाँ है, चाबी को पहले घुसाते हैं इसमें। यार फर्स्ट टाइम ऐसे ही होता है भाई, फर्स्ट टाइम घुसता ही नहीं है कुछ भी चीज़ में। लेकिन गलत मत सोचना भाई, ये मेरी रानी है, इसे गलत मत सोचना। ये नहीं घुस रहा है यार, दूसरा घुसेगा तो घुसेगा, पर जिसका है वही घुसरेगा भाई। ये देखो वही गया। अब चालू करेंगे इसको। ट्रैक्टर ऑन नहीं है बट फ्यूल को चेक करने के लिए ऑन किया। अभी कांटा चग रहा है। जा भाई फुल टंकी में जा भाई, जा यार जा, रुक क्यों गया यार, यहीं तक था भाई। और अभी लाइट ऑन करके देखेंगे, अभी दिखेगा तो नहीं, लेकिन ये लाइट वाला है फर्स्ट, और ये सामने वाला दूसरा करोगे तो। और थर्ड में मतलब अपर डीपर, जो भी गाड़ी में नहीं रहता आपका अपर डीपर वो वाला। और गाइस इसको अब निकालेंगे चाबी को, क्योंकि ना बहुत लेट हो चुका है, वीडियो काफ़ी लंबा भी बन चुका है। और आप लोग यहाँ तक देख रहे हो, मतलब स्वराज लवर ही हो भाई। स्वराज लवर हो ना तो एक सब्सक्राइब जरूर बनता है भाई, क्योंकि ना इतना तक वीडियो वॉच किए आप लोग, क्या सोच के बात किए। और रोटोवेटर, नांगल, थ्रेसर और जो भी सामान है अभी काम के लिए गए हैं। 2 ट्रैक्टर है हमारे घर में और एक हाईवे ट्रक है। और सो गाइस सब्सक्राइब करना है तो कर लो, क्योंकि ना ऐसा ट्रैक्टर वाला और ब्लॉग वाला वीडियो आता ही। और सभी भाइयों को श्री राम इसमें लिखा है। हे गाइस